क्या रेबीज कुत्ते के नाखून से भी हो सकता है? क्या रेबीज एक जानलेवा बीमारी है जो कि कुत्ते के काटने तथा कुत्ते के नाखून लगने के बाद भी पेशेंट को हो सकती है, इसलिए इसका ट्रीटमेंट तुरंत ले लेना चाहिए। अगर कुत्ते ने नाखून को मुंह के अंदर डाले तथा उस पर लार लगी है तब पेशेंट को रेबीज होने का 100% चांस रहता है, इसलिए पेशेंट को तुरंत ही रेबीज के ताई इंजेक्शन ले लेने चाहिए। इसीलिए पेशेंट को कुत्ते के नाखून लगने के बाद भी अवॉइड नहीं करना चाहिए। पेशेंट को 5 वैक्सीन कंप्लीट कर लेनी चाहिए। 0, 3, 7, 14, 28 ये कंप्लीट वैक्सीन लेनी चाहिए।